अमेज़न जंगल को एक तरफ दुनिया की सबसे खतरनाक जंगल और दूसरी तरफ इसे सबसे खूबसूरत जंगल भी कहा जाता है। ये जंगल दुनिया का सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट यानी वर्षा वन है, जो कि दुनिया का 20% ऑक्सीजन यहीं से आती है और इसीलिए इसे पृथ्वी का फेफड़ा भी कहा जाता है। ये जंगल लगभग 2.1 मिलियन वर्ग मील में फैला हुआ है। दक्षिणी अमेरिका से ब्राजील तक फैले इस जंगल के बारे में कहा जाता है, अगर अमेरिका जंगल कोई देश होता तो ये दुनिया का 9वां सबसे बड़ा देश होता और इस जंगल को दुनिया का सबसे खतरनाक जानवरों का घर भी कहा जाता है, क्योंकि दुनिया का सबसे बड़ा सांप ग्रीन एनाकोंडा इसी जंगल में पाया जाता है। वैसे क्या आप इस जंगल में घूमना चाहेंगे? कमेंट करके जरूर बताना।